गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। ये आपकी क्लास LKG की इंग्लिश की बुक है, इंग्लिश मीडियम की। टुडे आई विल टीच यू 7th चैप्टर साउंड ऑफ वावेल ओ। आज आप लोगों को 7th चैप्टर पढ़ना है, जिसमें साउंड ऑफ वावेल ओ के बारे में आपको रीड करना है एंड अंडरस्टैंड करना है, और रीडिंग भी करना है एंड राइट भी करना है इसे। लेट्स नाउ रीड सम वर्ड्स विथ वावेल ओ। कि हमें चलें पढ़ते हैं, मतलब कुछ वर्ड्स साउंड वावेल ओ के, मतलब साउंड ऑफ वावेल ओ के कुछ वर्ड्स यहाँ राइट किए गए हैं जिन्हें हमें रीड करना है। चलें स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा क्या है? डॉग है, DOG डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। यहाँ आप पिक्चर भी इसकी देख रहे हैं, यह आपके कुत्ते की पिक्चर है, फिगर कुत्ते का है। तो जो हमारा ओ है, डी हमारा है, ओ हमारा जो है ये रेड पेन से राइट हुआ है, इसलिए जिससे आप इसे आसानी से देख सकें, देख के आसानी से इसे अंडरस्टैंड कर लें एंड ये आप समझ जाएं कि यहाँ पे आपको साउंड ऑफ वावेल ओ के बारे में पढ़ना है एंड समझना है। तो इसलिए ये जितने भी यहाँ पे वर्ड्स राइट हुए हैं, सब में ओ जितना है वो सब रेड पेन से राइट हुआ है, जिससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। DOG डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। यहाँ पिक्चर भी आपकी दी गई है। DOLL डॉल। डॉल मीन्स गुड़िया। LOG लॉग। लॉग मीन्स लॉग। यहाँ आपकी पिक्चर दी गई है टहनी की। HOT हॉट। हॉट मीन्स गर्म। यहाँ देखें आप, निकल रही है ये भाप। COT कॉट। कॉट मीन्स चारपाई। POT पॉट। पॉट मीन्स बर्तन। BOX बॉक्स। बॉक्स मीन्स डिब्बा। MOP मॉप। मॉप मीन्स पोछा। TOP टॉप। टॉप मीन्स लट्टू होता है। टॉप मीन्स इसको शीट्स भी कहते हैं, बट टॉप मीन्स लट्टू कहते हैं लोग। तो डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। डॉल। डॉल मीन्स गुड़िया। लॉग। लॉग मीन्स लॉग। हॉट। हॉट मीन्स गर्म। कॉट। कॉट मीन्स चारपाई। पॉट। पॉट मीन्स बर्तन। बॉक्स। बॉक्स मीन्स बॉक्स। मॉप। मॉप मीन्स पोछा। टॉप। टॉप मीन्स लट्टू। तो आपके जितने भी वर्ड्स दिए गए हैं, ये इसमें सिर्फ साउंड ऑफ वावेल ओ का यूज़ हुआ है एंड अदर कोई भी साउंड ऑफ वावेल का यूज़ नहीं हुआ है। ये सिर्फ आपके यहाँ पे जितने राइट हुए सब में ओ आया है ना, देख सकते हैं आप यहाँ पे जितने भी वर्ड्स राइट हुए सब में ओ राइट हुए हैं। तो इससे आप ये अंडरस्टैंड कर लें कि इसमें सिर्फ साउंड ऑफ वावेल, इस पैराग्राफ पे साउंड ऑफ वावेल ओ ही आपको रीड करना है एंड अंडरस्टैंड करना है। तो इससे आप लोग अच्छे से रीड करें, अंडरस्टैंड करें, क्योंकि जो हमारी ये वीडियो यहीं कंप्लीट हो रही है, आपका जो पैराग्राफ है ये भी कंप्लीट हो रहा है और नेक्स्ट पैराग्राफ पे साउंड ऑफ वावेल ओ के बारे में और भी चीज़ें बताई गई हैं एंड राइट हुई हैं, उन्हें भी हमें रीड करना है एंड अंडरस्टैंड करना है। बट आप लोगों को पहले इतना लर्न करें एंड अंडरस्टैंड करें और राइट भी करना है। और आप लोग इसे लर्न करने के बाद इसकी वीडियो बना के मेरे पास सेंड करिए, और जो आप इस चैप्टर को अपनी नोटबुक में राइट करेंगे उसकी भी पिक क्लिक करके मेरे पास सेंड करनी है और इसे अच्छे से रीड करना है एंड लर्न करना है। सो